अगर तुम यूट्यूबर बनना चाहते हो तो ऐसे लोगों के साथ रहना बंद कर दो जो तुम्हें डिमोटिवेट करते हैं, जो तुम्हें बोलते हैं कि तुझसे ना हो पाएगा, तू तो किसी लायक नहीं है। मुंह पर तो सब बोलते हैं भाई कि तू टेंशन ना ले, हम तेरे सपोर्ट में खड़े हैं, पर जब साला व्यूज नहीं आते, ग्रोथ नहीं मिलती तो कोई आस पास भी नहीं भटकता, चूल्हे में चला जाता है सबका सपोर्ट। ऐसे लोगों से जितना जल्दी और जितना दूर हो सको हो लो भाई, क्योंकि भाई तुम सांप से कितनी भी दोस्ती करने की कोशिश कर लो, वो सांप है, उसका काम है डसना और वो तुम्हें डसेगा। अगर तुम